हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। ये देखो यहाँ पे बिट्टू कार लेके आ गया और इसके सामने तो पाक्षी रोक दिया। पाक्षी तुम साइड हो जाओ, जल्दी से साइड हो जाओ। ओ पाक्षी बोल रहा है नहीं साइड होऊंगा। ओ ये देखो बिट्टू ही तो साइड हो गया, बहुत ही सुंदर। और ये देखो यहाँ पे सिट्टू सिट्टू के पास बहुत सुंदर एक व्हीकल्स। ये देखो कार, इसके पास से एक कार और देखो यहाँ पे एक कार, बहुत ही सुंदर, दोनों भाई बहन का बहुत सुंदर सुंदर कार। ओ ये देखो सिट्टू मुझे बोल रहा है यहाँ पे रान्ना कर रहा है मुझे। देखो बहुत ही, ओ यहाँ पे फिश चारा दिया और यहाँ पे तो कच्चप चारा दिया, बहुत ही सुंदर। और गाइस यहाँ पे देखो एक खतरनाक क्रोकोडाइल खाने के लिए आई हुई है। ये तो बिट्टू सिट्टू के खाना खाने के लिए आई हुई है। देखो इस साइड से और एक डायनासोर, इस क्रोकोडाइल को मारना पड़ेगा। चलो चलो जल्दी से सिट्टू मारो इसको। ओके सिट्टू तो मार दिया। और बिट्टू तुम्हारे खाने तो खा लिया, जल्दी से तुम्हारे तो बचाना पड़ेगा। जाओ जाओ यहाँ से भाग जाओ और जाओ जल्दी से इसको मारो। देखो यहाँ पे क्रोकोडाइल खाना खाने वाली। ओके ओके मार दिया, बहुत ही बढ़िया। चलो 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 गाड़ी के पास आओ। तो तुम दोनों तो बहुत ही कमाल कर दिए। देखो बहुत सुंदर रान्ना हो रहा है। ओ ये देखो सिट्टू बोल, ओ बिट्टू तुम यहाँ पे थको और सिट्टू बोल रहा है आज तो हैप्पी न्यू ईयर, जल्दी से खाना खाने के लिए जा। ओ देखो देखो यहाँ पे तो डंपर ट्रक, तो इसके लिए चलो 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 आज बहुत सारा सामान खरीदूंगा। तो देखो यहाँ पे एक दुकान पे आ गया। ये देखो यहाँ पे दुकानदार बहुत सारा सामान लेके ओ ये देखो यहाँ पे फ़ोन, बहुत सुंदर सुंदर फ़ोन। और यहाँ पे देखो बहुत सारा चॉकलेट, यहाँ पे बिस्किट। तो चलो इस सारा सामान को आज खरीदेंगे। ये देखो यहाँ पे सिट्टू, चलो चलो आज तुम क्या क्या लेना है बोल, जल्दी से बोलो जल्दी से बोलो। और ये देखो दुकानदार यहाँ पे बहुत सुंदर दुकानदार। और ये देखो यहाँ पे बहुत सारा सामान लेके बैठ गया। वो चॉकलेट चाहिए, ये चॉकलेट कितने रुपया? वो दुकानदार कितने रुपये? 1 रुपया। चलो चलो ले लो। और क्या चाहिए तुम्हारा, और क्या चाहिए बोलो जल्दी से बोलो। ओ ये चाहिए बिस्किट, तो बिस्किट कितने रुपया? 5 रुपया। चलो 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 देना पड़ेगा 5 रुपया। चलो चलो ले लिया, दोनों सामान ले लिया। और चलो चलो जल्दी से घर में चलो। और इसके बाद में तो बिट्टू के ही आना पड़ेगा। चलो चलो सिट्टू जल्दी से घर में चलो। ओ देखो यहाँ पे सिट्टू तो ओ वेट कर रहा है। चलो इसके बाद तुम्हारा बाद में सिट्टू के ले जाना पड़ेगा। ये देखो यहाँ पे तुम्हारे तो नमा दिया और देखो यहाँ पे तुम्हारा सामान दे दिया। देखो यहाँ पे चॉकलेट और बिस्किट तुम्हारे पास दे दिया। ओ तुम्हारे पास चाहिए, चलो चलो तुम्हारे पास ले लो। ओके और बिट्टू तुम क्यों चाहिए? ओ बिट्टू बोल रहा है जे मुझे चाहिए। चलो चलो बिट्टू तुम तो डंपर ओ नू देखो डंपर तो बहुत ही गंदा हो गया। चलो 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 डंपर ट्रक ने जल्दी से ले चलो और जल्दी से सामान किनने के लिए जाना है। चलो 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 बहुत सारा सामान आज क्या क्या लेना है देखना पड़ेगा। बिट्टू आज क्या क्या ले, बिट्टू तुम्हारे क्या चाहिए बोलो जल्दी से बोलो बिट्टू। और दुकान तो बहुत ही सुंदर दुकानदार। और ये देखो ये चॉकलेट चाहिए, ये दोनों कितना रुपया? ओ 2 रुपया, बहुत बढ़िया। तो चलो डंपर ट्रक ने ले लिया। और बिट्टू तुम्हारा और क्या चाहिए जल्दी से बोलो। ओ ये देखो इस मोबाइल चाहिए। चलो चलो देखो बहुत सुंदर एक क्यूट मोबाइल ले लिया बिट्टू। कितने रुपया? 10 रुपया। चलो चलो ले लो जल्दी से यहाँ पे ले लो। ओके डंपर ट्रक ने ले लिया। बिट्टू चलो जल्दी से घर में चलो, तुम्हारे लिए तो तुम्हारा भाई वेट कर रहा है। चलो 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 देखो बहुत, ओ देखो मिट्टी के फ़ोन तो गिर चुका है, जल्दी से उठा लो। ओके चलो तुम्हारे घर में चलो जल्दी से। ओके देखो घर में ही आ गया। चलो चलो यहाँ पे रान्ना कर रहा है और रान्ना करने बाद के तुम्हारे इस सारा सामान को खाना पड़ेगा। चलो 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 देखो तुम्हारा दे दिया। आज तो बाय बाय करना पड़ेगा तुम्हारे पास और सामने देखना पड़ेगा क्या क्या होने वाला। और दुकानदार बहुत सुंदर दुकानदार। ओके गाइस यहाँ पे देखो एक बेबी क्यूट बेबी आ गया। वो इस डंपर ट्रक लेके आ गया, बोल रहा है मुझे खाना चाहिए। चलो देना पड़ेगा, क्या चाहिए तुम्हारा? इस चॉकलेट। ओके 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 दोनों चॉकलेट देना पड़ेगा। देखो यहाँ पे दोनों चॉकलेट कितने रुपये? 2 रुपया। चलो चलो 2 रुपये तुम्हारे के दे दूंगा। चलो इस जाओ जाओ देखो तुम्हारे दे बहुत सुंदर। ओ देखो बोल रहा है बहुत क्यूट क्यूट। ओके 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 चलो चलो तुम्हारे पास तो तुम्हारे दे दिया दोनों। और देखो यहाँ पे फ़ोन चाहिए बोल रहा है। चलो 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 तुम्हारे पास फ़ोन दे दिया। और बात करो देखो बहुत सुंदर बात करना पड़ेगा। ओके ये देखो यहाँ पे 1 2 3 बहुत सुंदर फ़ोन दे दिया तुम्हारे पास बेबी। ओके तुम डंपर ट्रक में उठो और यहाँ से चले जाओ घर में चले जाओ, और नहीं तो बहुत ही गंदा हो जाएगा तुम। जल्दी से जाओ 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 जाओ। ओके ओ गाइस यहाँ पे देखो क्या, दोनों ही एरोप्लेन, एक व्हाइट कलर का और एक रेड कलर का, बहुत सुंदर। तो इसको तो फ्लाई करना पड़ेगा। देखो इतनी प्यारी प्यारी चक्का वो घूम रहा है चक्का। चलो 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 फ्लाई करना पड़ेगा।
और ये देखो यहाँ पे, ये देखो देखो देखो, ओ ये देखो फ्लाई हो गया, बहुत सुंदर। और ये देखो यहाँ पे और एक वाइट कलर का, इसके तो उड़ाना पड़ेगा। ओ गाइस देखो चला गया दोनों। और यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, ओ गाइस यहाँ पे जेसीबी माटी, ओ मिट्टी खुदाई कर रहा है। और देखो एक बिट्टू तो फंस गया यहाँ पे, एक छोटे वाले बच्चे फंस गया। चलो चलो बुलाना पड़ेगा, तुम्हारे बहन को बुलाना पड़ेगा जल्दी से। हेलो तुम जल्दी से आओ, मेरे बचा लो। ओके ओके ओके, आ रहा हूँ मुझे। ओ ये देखो चला गया तुम्हारे बहन तो आ गया तुम्हारे बचाने के लिए। मारो इसको और मिट्टी से खुदाई करो और बचा लो जल्दी से। ओके ओके ओके, ओ ये देखो बचा ले, इसका बहन तो बचा ले, इस छोटे वाली बहन की। चलो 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 दोनों साइड में खड़ा हो जाओ। और ये देखो, ओ ये देखो यहाँ पे रेड कलर और येलो कलर दो लो ट्रॉली आ गया। इसके तो लोड करना पड़ेगा मिट्टी जल्दी से। ये देखो मिट्टी दे दिया एक तो, और देखो यहाँ पे दोनों चामच दे दिया। और देखो लोड हो रहा है। और देखो यहाँ पे बहुत सारा मिट्टी लग रहा है। चलो चलो देखो लोड हो गया, बहुत सुंदर। और यहाँ पे येलो कलर एक ट्रॉली, इसके ही तो लोड करना पड़ेगा। शायद ही छोटे छोटे बेबी इस मिट्टी लेने के लिए आई हुई है। चलो इसके तो जल्दी से मिट्टी लोड कर दो और यहाँ से जल्दी जाओ, जल्दी से चले जाना पड़ेगा, और ना तो खतरनाक रास्ता। चलो चलो दोनों बेबी देखो यहाँ पे तो लोड कर दिया। तुम जल्दी से घर में चले जाओ, जाओ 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 यहाँ से चले जाओ। ओ ओ नो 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 नो, देखो मिट्टी से ही उल्टा पड़ गया। ओके जाओ जाओ यहाँ से चले जाओ तुम। और ये देखो यहाँ पे और एक तो चलो तुम जल्दी से यहाँ से चली जाओ। और देखो तुम्हारा ट्रॉली तो लोड कर दिया। चलो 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 ठीक से बैठो और जाओ यहाँ से ट्रक लेके जाओ जाओ जाओ। ओके, और ये देखो यहाँ पे जेसीबी। ओ गाइस देखो यहाँ पे क्या, दोनों बास, एक बास के ऊपर एक बास चढ़ गया। तो चलो चलो इसके तो नाम आना पड़ेगा और साइड में जाना पड़ेगा। ये कौन कर दिया, कौन गंदा, एक सब कर दिया, बहुत गलती कर दिया तुमने। जाओ जाओ यहाँ से जो बात चले जाओ। और देखो इस बहुत प्यारी सी बास, तुम भी चले जाओ यहाँ से। ओ ये देखो गाइस यहाँ पे और क्या होने वाले हुए, देखो यहाँ पे एक रेड कलर का सुपर कार, देखो एरोप्लेन। ओ ये शायद के इस बेबी का सुपर कार। देखो यहाँ पे उल्टा एक्सीडेंट कर दिया। देखो इसके नीचे में क्या, ये तो देख एक ग्रीन कलर का एरोप्लेन। ओ नो नो नो, तुम यहाँ से चली जाओ। ग्रीन कलर का एरोप्लेन बहुत गंदा कहीं के। और ये देखो यहाँ पे बहुत सुंदर एक सुपर कार। चलो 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 इस बेबी के सुपर कार बेबी के पास दे दो। और देखो बेबी बोल रहा है मुझे घर जाना पड़ेगा। चलो चलो तुम्हारे जल्दी से यहाँ से चले जाओ, और नहीं तो बहुत। ओ गाइस देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे बिल्ली, ओ ढोलक बजाने के लिए। और देखो बंदर मामा, यहाँ पे देखते हो पेंगुइन, और यहाँ पे और एक बिल्ली, बहुत सुंदर लग रहा है सब कुछ को, बहुत सुंदर। और ये देखो यहाँ पे दोनों गाड़ी तो एक्सीडेंट ही कर दिया। देखो ये तो मोटू पतलू की गाड़ी, और ये देखो इस साइड से ये तो सुपर कार, दोनों तो एक्सीडेंट कर दिया। जाओ जाओ यहाँ से चले जाओ, जल्दी से जाओ। बहुत सुंदर बहुत सुंदर, और तुम जल्दी से जाओ। ओ ये देखो ये यहाँ पे एलिफेंट, एलिफेंट तुम क्या कर रहे हैं। ओ एलिफेंट मुझे बोल रहा है रास्ते में एक्सीडेंट। ओ ये देखो शायद एक्सीडेंट हो गया यहाँ पे। इस डंपर ट्रक तो देखो मिट्टी तो मिट्टी से पड़ गया। और ये देखो यहाँ पे एक बहुत ही गंदा का एक्सीडेंट हो गया। चलो चलो जल्दी से मिट्टी लोड कर दिया। चलो चलो करना पड़ेगा। ओ जल्दी से मिट्टी लोड करो। ओके ओके ओके, देखो यहाँ पे बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया, शायद इस ट्रक ले जा रहा है। यहाँ पे तो एलिफेंट ही शायद इस ट्रक ले जा रहा है। चलो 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 जल्दी से जाओ यहाँ से, जाओ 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 जाओ। और गाइस तुम्हारा भाई के चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। और देखो एलिफेंट